पर्व होली उत्साह का पर्व है लेकिन कभी-कभी गलतीय लापरवाही के कारण रंगों के इस्तिवहार की वज़ा से लोगों को कुछ समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है होली का दूसरा नाम रंगों का पर्व है जिसमें लोग तरह तरह के सुखे और गीले रंगों के साथ खेलते हैं एक दूसरे के चेहरे पर रंग लगाकर पर्व मनाते हैं इस दोरान छोटी छोटी असावधानी और गलतियां आपकी तवचा की सेहत को बिगाड़ सकती है कि थोड़ी सी असावधानी से आपकी स्किन खराब हो जाती है स्वास्त विशेशक्यों के मताबिक केमिकल युग तरंग से तवचा पर एलर्जी रूखापन दाग जलन खुजली लाल निशान और पिंपल्स आने लग सकते हैं ऐसे में होली के रंग से अपनी तवचा की से बचाए रखने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए केमिकल युग तरंग का इस्तिमाल करने से उसका रसायन तवचा के अंदरूनी सता पर पहुंचकर नुकसान पहुंचाता है जिससे कई स्किन समस्याइं हो जाती है जैसे तवचा रूखी और बेजान हो सकती है केमिकल वाले रंग तवचा के समपर्क में आने से जलन हो सकती है तवचा पर चकते दानिया खुझली हो सकती है केमिकल रंगों की जगा हरबल वा अच्छी गुणवत्ता के रंगों का इस्तिमाल करें स्थाई या पक्के रंगों का इस्तिमाल ना करें ऐसे रंगों का प भावना बढ़ जाती है चमकीले सुखे रंगों से दूर रहें रंग में काच का पाउडर मिला कर उसमें चमक लाई जाती है जब चहरे पर इस तरह का रंग लगाया जाता है तो तुचा कट जाती है या आँखों को नुकसान पहुंचाता है रंग वाली होली खेल नहीं हो त इसे छुडाना असान हो जाता है धूब में केमिकल वाले रंगों से होली खेलने से तुचा में जलन होने लगती है और स्किन रूखी होने पर चुबने लगती है ऐसे में संस्क्रीन लोशन लगा कर ही बाहर निकले ताकि आपकी तुचा पर प्रोटेक्टिव पर्त बनी र रखें और सर पर नारियल का तेल लगा लें ताकि बालों में रंग जाने के बाद भी उसे रूखा और बेजान होने से बचाया जा सके रंग खेलने के बाद साबुन से इस्तमाल से भी आपकी स्किन ड्राई हो सकती है ऐसे में होली के बाद उप्टन लगाकर रंग को झालों